आउ सब मन रखु काढ़ा पीयंतु लवंग को लवंग सब जाकंतु लवंग बॉडीर इम्यूनिटी की बढ़ाए लंग्स इन्फेक्शन को ठीक कराए लवंग खातु अलैच खातु लवंग अलैच को गुंड कर गरम पानी पकई फुटे पीयंतु एक काढ़ा तैयारी करंतु तुलसी पत्र लवंग अलैच एक गोटे काढ़ा तैयारी कर पीले कौन हम बॉडी सब इम्यूनिटी सिस्टम बढ़े यही किसी प्रिकसन नियंतु उषुम पानी प्रयोग करंतु प्राणायाम एवं आसन करंतु निश्चित भाव में समाधान हम एवं ठंडा जातीय जिनस दूरे रुहतु भेजिटेरियन हूँ सालाड खाद्य खातु पौड़ पानी अवश्य पीयंतु पौड़ पानी पेट गरम जब थी पेट गरम ठंडा भी हुए पौड़ पानी पीले मैग्नेशियम पोटासियम जोटा कि विशेष भाव में बॉडी को एनर्जी कराइबो एवं ता सहित आपण पेट गरम करबा केबे दबनी।